Good evening, friends. Today we are going to talk about Delhi bans Ola, Uber, Rapido service. प्रश्न ये उठता है कि इस टॉपिक का हम उपयोग करंट अफेयर्स के रूप में कहाँ कर सकते हैं। तो बीपीएससी का जो पेपर जनरल स्टडीज का पेपर फर्स्ट है, उसमें इसका उपयोग हम फॉर्डर मेथड के रूप में कर सकते हैं। वहीं इसका उपयोग जनरल स्टडीज, अगर बीपीएससी का जनरल स्टडीज पेपर 2 देखें तो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन एंड इशू में इसका उपयोग किया जा सकता है। वहीं यूपीपीसीएस और यूपीएससी की जनरल स्टडीज 3 में इसका उपयोग एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड इशू में कर सकते हैं। और आगे बहुत सारे एग्जामिनेशन जो वन लाइनर होता है, उसमें इसका उपयोग आसानी से किया जा सकता है। प्रश्न पूछे जा सकते हैं कि विच इज द स्टेट या यूटीज हैज़ बीन बैन ओला उबर सर्विस। तो चलिए इसके बारे में हम आगे देखते हैं क्या है इशू। तो इसका फर्स्ट इशू है कि जो दिल्ली है, जो इसको ओला और उबर के सर्विस को बैन कर दी है। तो फर्स्ट तो यही प्रश्न उठता है कि एम्प्लॉयमेंट जनरेशन इस पर क्या प्रभाव पड़ेगा। कुछ दिन पहले जो आर्टिकल्स एक जाने माने पेपर में इसका आर्टिकल्स आया था, उसमें आया था कि व्हाट इज़ द फ्यूचर ऑफ द टू व्हीलर। तो फर्स्ट तो यही पॉइंट उठता है कि रेवेन्यू जनरेशन। सरकार को इससे बड़ी मात्रा में रेवेन्यू जनरेट होती है, जिसका उपयोग कहीं न कहीं लोक कल्याणकारी कार्यों में इसका उपयोग करता है और डायरेक्टली एंड डायरेक्टली इससे कहीं न कहीं जनता को ही लाभ होता है। दूसरा, एक्सेसिबिलिटी। इसका एक्सेसिबिलिटी जो है किसी भी क्षेत्र में आसानी से पहुँचा जा सकता है। रूरल क्षेत्र हो गया या अर्बन क्षेत्र हो गया, आसानी से हम टू व्हीलर के द्वारा आसानी से पहुँच सकते थे, कम समय में और आसानी से। थर्ड पॉइंट इसका बनता है एम्प्लॉयमेंट जनरेशन। बहुत सारे शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में भी जो सर्विस है वो तो शहरी क्षेत्रों में था, तो वहाँ के क्या होता था कि जो इसका ओनर थे, पार्ट टाइम जॉब के रूप में इसका पॉकेट मनी के रूप में आसानी से इसका उपयोग कर सकते थे। लेकिन अभी तो सरकार इसको बंद कर दी है, जो दिल्ली गवर्नमेंट है। तो कहीं ना कहीं इसका जो पार्ट टाइम जॉब करने वाले ओनर हैं, उस पर कहीं ना कहीं इस पर प्रभाव पड़ेगा। थर्ड पॉइंट बनता है कि इंडिया इज़ द लार्जेस्ट, थर्ड ऑटोमोबाइल जो सर्विस है उसमें लार्जेस्ट मार्केट है। वहीं जो टू व्हीलर सर्विस है, टू व्हीलर जो मोटरसाइकिल का प्रोडक्शन का जो सर्विस है, उसमें सबसे टॉप पे है। तो देखो कहीं ना कहीं इससे भी जो उसके ओनर है चाहे बायर है, उस पर फर्क पड़ेगा। हमारे प्रधानमंत्री बोलते हैं कि हमारे 125 करोड़ जनता है, 125 करोड़ हाथ है, तो उसका डबल करोड़ हाथ हो जाएगा। तो देखिए कितनी बड़ी संख्या में जो परिवार है, वो हमारे परिवार के पास ये टू व्हीलर मौजूद है। एक तो इसका आसानी से अफोर्डेबल है, लो प्राइस है, वहीं इसका कोई पार्किंग इशू नहीं है। तो कहीं ना कहीं इसके सर्विस में जो एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का इशू था, वो कहीं ना कहीं बना हुआ है। और अब प्रश्न उठता है ये है कि दिल्ली सरकार ने इसका बैन क्यों किया गया है। जो मोटर व्हीकल एक्ट 1988 है, उसमें जो टू व्हीलर का उपयोग हम पैसेंजर के रूप में नहीं कर सकते हैं। समझ गए। अब आपके समक्ष यही प्रश्न उठता है कि इसका ओनरों का क्या होगा, जो रेवेन्यू बड़ी मात्रा में हमें प्राप्त होता था उसका क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन का क्या होगा। ये प्रश्न मैं आपसे पूछता हूँ। आप कमेंट सेक्शन में इसके बारे में अपनी राय दें। धन्यवाद। और आप में अगर मेरा ये आर्टिकल पसंद आया होगा, जो कंटेंट भी पसंद आया होगा, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें, ताकि ऐसी न्यूज़ के बारे में आप तक जल्दी से जल्दी पहुंच सके।